आज हो गई थी मेरे स्कूल की ड्रेस तैयार। तो ये रही मेरी स्कूल की ड्रेस जिसे मुझे अभी पाइपिंग करनी रह गई थी। फिर इसके बाद तरपाई करनी थी। प्लाजो तो मेरा ऑलमोस्ट तैयार हो चुका था। शर्ट के साइड में ना मैंने ग्रीन कलर की पाइपिंग लगानी थी और पाइपिंग का काम मैं पहली बार कर रही थी। इससे पहले मैंने कोई भी ड्रेस पर पाइपिंग नहीं की है। पाइपिंग कंप्लीट होने के बाद मैंने इस पर प्रेस मार दिया था, वो भी तरपाई करने के लिए। फिर मेरे बाल ना गीले थे, इसलिए मैंने धूप में बैठकर तरपाई करनी स्टार्ट कर दी थी। ड्रेस स्टिचिंग में मुझे सबसे गंदी तरपाई लगती है। धागे में सुई डालने का काम बहुत ही ज्यादा टफ है। तरपाई तो कंप्लीट हो चुकी थी। इसके बाद मैं इसके एक्स्ट्रा कपड़े को हल्का सा कट कर रही थी, जिससे कपड़ा साइड से सेफ रहता है। अब मेरी ड्रेस हो गई थी तैयार। मैं बताती हूँ कि ये कैसी लग रही थी। If we tried it, we can make it. But don't we ever just take some chances and stop your thinking and start your living? Get your shoes on.